मैं विक्रम आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल सर्वोत्तम साइंस क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आपके लिए लेके आए हैं एक छोटा सा टॉपिक, सार्क क्या है। बहुत सारे बच्चों को इसमें कन्फ्यूजन रहता है कि सार्क है क्या। कई बच्चों को ऐसा लगता है कि सार्क का तात्पर्य भारत के पड़ोसी देश से होता है, बट ऐसा है नहीं। आप थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे, बहुत बारीकी से जानेंगे और आपको सारा का सारा याद हो जाएगा, ये मेरी गारंटी। 2 मिनट सिर्फ मेरे साथ रुकें और देखें क्या है इसके बारे में कुछ फैक्ट। सबसे पहले आप देखिए, आपके सामने एक क्वेश्चन है, सार्क क्या है। ये क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा, किताब में भी आप देखते होंगे सार्क क्या है। 2 मिनट में आपको समझ में आ जाएगा। कहता है सार्क एक दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है। इसका तात्पर्य क्या हुआ? इसका तात्पर्य हो गया कि सार्क जो संगठन है वो साउथ एशिया का एक संगठन है। साउथ एशिया मतलब एशिया जो इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है, एक उपमहाद्वीप है, उसका सबसे निचला छोर पे जो हम लोग रहते हैं एक प्रकार से, वो सबसे दक्षिण में है, इसलिए इसको दक्षिण एशियाई बोला गया। ठीक है। कहता है इसमें कुल 8 सदस्य देश हैं। इसमें वर्तमान में आप देखेंगे तो 8 सदस्य देश आपको मिलेगा। ठीक है। कहता है इसका उद्देश्य जो है वो आपसी सहयोग से इसमें जो 8 सदस्य देश हैं उनका क्या करना है, विकास करना है। फिर हम लोग देखते हैं कि भैया ये सार्क जो है उसका स्थापना कब हुआ है। इसका स्थापना हम लोग देखते हैं तो देखते हैं 8 दिसंबर 1985 को इसका स्थापना हुआ है। अगर इसका मुख्यालय का बात करें, हेडक्वार्टर्स का बात करें, तो हेडक्वार्टर इसका काठमांडू ही पड़ता है वर्तमान में नेपाल में। फिर अगर बात किया जाए आपसे तो पहला इसका सम्मेलन हुआ था, आपस में जो लोग बैठ के मीटिंग करते हैं उसको सम्मेलन कहा जाता है। पहला जो इसका सम्मेलन हुआ था ढाका में, जो अभी पड़ता है कहाँ, बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। और ये हुआ था दिसंबर 1985 में, जिसमें इसका स्थापना तो पहला है। तो अमूमन सा बात है कि 1985 में स्थापना हुआ है, तो 1985 में इसका एक प्रकार से पहला सम्मेलन भी हुआ होगा। कहते हुए कि 8वां अगर सदस्य देश का बात करें तो अफगानिस्तान है। आप यहाँ पर गौर से सुनेंगे, ठीक है। अफगानिस्तान जो है ना, अफगानिस्तान इसका शुरुआती से सदस्य देश नहीं था, क्योंकि इसका स्थापना भी हम लोगों ने देखा है कि कब, 1985 ईस्वी में, 1985। इस समय इसमें सिर्फ 7 देश सम्मिलित था। 8वां सदस्य देश बना है अफगानिस्तान 2007 में। अब जरा से देखते हैं इसके बारे में कुछ। तो हम लोग देखते हैं 8 सदस्य देश है इसमें। 8 सदस्य देश में अगर पहला देखें तो भारत है, दूसरा का अगर बात करें तो नेपाल है, तीसरा का बात करें तो श्रीलंका हो जाता है, चौथा का बात करें तो मालदीव, और 5वां का अगर बात किया जाए तो भूटान है। भूटान के बाद अगर देखें तो हमारा पड़ोसी देश में बांग्लादेश है। बांग्लादेश के बाद अगर देखें तो पाकिस्तान। अगर आपको थोड़ा सा आप अगर पढ़ते हैं, सिंसियर हैं, आपको अगर अच्छा करना है तो इन लोग का आप राजधानी भी याद कर सकते हैं। आप हमारे साथ भी बोलने का प्रयास करें, या आप थोड़ा सा अपने मन में ही इसको देखें कि हमें याद है कि नहीं। भारत की राजधानी की अगर बात करें तो हम नई दिल्ली हैं, सब लोग को पता है। अगर नेपाल की राजधानी का बात किया जाए तो ये काठमांडू, जहां इसका क्या है, मुख्यालय मतलब हेडक्वार्टर्स होता है, मेन ब्रांच, जहां से पूरा कंट्रोल किया जाता है सब चीज। कहता है श्रीलंका का राजधानी अगर बात किया जाए तो वर्तमान में देखेंगे तो श्री जयवर्धनपुरम है। कहा जाए उसमें कोट्टे भी लग जाता है लास्ट में, श्री जयवर्धनपुरम कोट्टे। कहता है मालदीव एक छोटा सा हमारा पड़ोसी देश में द्वीप है, आइलैंड है, उसको बोले हम लोग। तो हम लोग वहां पर छुट्टियां मनाने भी जाते हैं, भारत से बहुत सारे लोग जाते हैं मालदीव में। मालदीव की राजधानी माले है। अगर भूटान का बात किया जाए तो भूटान एक ऐसा देश है जहां पे आप अभी के टाइम में भी जाएंगे ना तो आपको गर्मी का एहसास नहीं होगा। हमारे यहाँ तो गर्मी पड़ रही है अभी, लेकिन वहां जाएंगे आपको तो बहुत अच्छा लगेगा एक प्रकार से। तो भूटान की राजधानी हो गया आपका कहाँ, थिम्पू। अगर बात करें बांग्लादेश जो है वो हमारा एक निकटतम पड़ोसी देश है। इसका प्रारंभिक नाम जो अगर बोला जाए, शुरुआत में बांग्लादेश बनने के पहले इसको बोला जाता था पूर्वी पाकिस्तान इसलिए कहा जाता था क्योंकि भारत का जो विभाजन हुआ था 1947 ईस्वी में, उस समय इसे अलग कर दिया गया था। ये भारत का पूर्वी इलाका में था, इसलिए इसको बोला गया पूर्वी पाकिस्तान। और जो आज पाकिस्तान आप देखते हैं वो पश्चिमी इलाका में था, तो हो गया पाकिस्तान। लेकिन कुछ आंतरिक कमियों के चलते 1971 में इसे एक अलग, कहाँ, बांग्लादेश गया, इसे एक अलग देश बना दिया गया। इसका नाम हुआ क्या, बांग्लादेश। फिर हम लोग देखते हैं तो पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। इसका एक प्रकार से जन्म बोला जाए या एक प्रकार से उत्पत्ति बोला जाए, इसका स्थापना 1947 ईस्वी में भारत के विभाजन के बाद हुआ है। अब लास्ट में आता है अफगानिस्तान में आप देखते हैं कि रेड कलर से इसके नीचे अंडरलाइन किए हैं हम। तो अंडरलाइन का तात्पर्य हो गया क्या, कि हमारा 8वां सदस्य देश हो। ये याद करिएगा, जब पूछ लिया जाता है आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि कौन कौन सा सदस्य देश है, आपसे ये पूछा जाएगा कि 8वां सदस्य देश कौन बना, क्योंकि 7 तो शुरुआत से ही था उसके साथ। ठीक है। कहता है एक छोटा सा और है कुछ जानकारी। कहता है सार्क देशों का कुल क्षेत्रफल विश्व के
कुल क्षेत्रफल का कितना है, 3% है। सार्क में जो अभी वर्तमान में 8 देश सम्मिलित हैं, इन 8 देश के पास जो उसका एरिया है, क्षेत्रफल है, ये पूरा विश्व का लगभग कितना है, 3%। अब मान लें कि पूरा विश्व के पास अगर 100 किलोमीटर का एरिया है तो उसमें से 3 किलोमीटर का एरिया इनके पास है। ये कवर करते हैं 8 देश। अगर मान लिया जाए कि सार्क देश की कुल आबादी का बात करें तो यह है विश्व की आबादी का कुल लगभग 21%। आपके लिए एग्जांपल देते हैं, अगर मान लीजिए कि पूरा दुनिया में 100 लोग रहते हैं तो उसमें से 21 लोग जो हैं, 21 लोग जो हैं, वो आपके कहाँ रहते हैं, सार्क के सदस्य देश में। तो हमें ऐसा लगता है कि आप इसको एक बार देख लें। आपको जो भी समस्या हो आप कमेंट कर सकते हैं, और एक प्रकार से आप इस वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कुछ ऐसे चीजें हैं जो बच्चे भूल जाते हैं, उनको लगता है कि ये एक प्रकार से भारी होता है, बट भारी नहीं है। आप किसी भी चीज को अगर बेहतर तरीका से पढ़ेंगे, शिद्दत से तैयारी करेंगे, शिद्दत से पढ़ेंगे तो आपके लिए कुछ हार्ड नहीं है। थैंक यू दोस्तों, आप अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।